జామత్ ఇస్లామి హిందూ ఆధ్వర్యంలో ప్రెస్ కాన్ఫరెన్స్ జమాత్ ఇస్లామి హిందూ ప్రెసిడెంట్ డాక్టర్ ముబాసిర్ సఫర్ ఈ ప్రెస్ మీట్ నిర్వహించారు ఈ సందర్భంగా వారు మాట్లాడుతూ జమ చేసిన మీ హిందూ భారతదేశంలో డెబ్బై ఐదు సంవత్సరాలుగా సేవా కార్యక్రమాలు నిర్వహిస్తుంది నిరుపేదలకు వితంతువులకు ఆర్థిక సహాయం అందించడం అనాథలు నిరాశయులైన పిల్లలకు విద్యా సహాయం తదితర అనేక సంక్షేమ కార్యక్రమాలను జమతి ఇస్లామియం సమహించబడుతుంది తెలంగాణలో మల్టీ స్పెషాలిటీ ఆసుపత్రులకు ఆసుపత్రులను క్లినికలను నిర్వహిస్తూ పేదలకు వైద్య సేవలు కూడా అందిస్తుంది ఈ సంక్షేమ కార్యక్రమాలతో పాటు సామాజిక చెడులను నిర్మూలించడానికి ఆధ్యాత్మిక ధార్మిక నైతిక విలువలను ప్రోత్సహించడానికి సమాజంలో శాంతి సమరస్యాలను పెంపొందించడానికి జామత్ పనిచేస్తుంది సామాజిక సమానత్వం కోసం ముఖ్యంగా అన్నగారిన వెనుకబడిన వర్గాల సంక్షేమానికి కృషి చేస్తుంది మెరుగైన పాలన కోసం తెలంగాణ ప్రజలు కొత్త ప్రభుత్వాన్ని ఎన్నుకున్నారని జామత్ భావిస్తుంది క్లారిటీలకు ఎస్సీ ఎస్టీ వర్గాలకు ఈ ప్రభుత్వం న్యాయం చేస్తుందని ఆశిస్తున్నారు पहले जो ना के करीब के इलाकों में हुआ प्रति में तो ये जो है ये हिंदुस्तान के एकता को जो लोग डिस्टर्ब करना चाहते हैं उनके पोलिटिकल इंटरेस्ट हो सकते हैं लेकिन हम ये बोलते हैं कि हम एक हैं हमारे हिंदू भाई क्रिश्चियन भाई और मुसलमान सब एक हैं तेलंगाना के स्टेट का जो फैब्रिक है वो सेकुलर है और इस सेकुलर फैब्रिक का हम सबको याद रखना चाहिए सेकंड पॉइंट खम्मम में जो इंसिडेंट हुआ है खम्मम में जो ना है ना नेचुरल क्लाटी आई आपको पानी से पूरा खम्भम जो किया खम्मम में जो प्रॉब्लम है वो किसी कम्युनिटी का प्रॉब्लम नहीं है किसी रिलीजन का प्रॉब्लम नहीं है इट्स ह्यूमैनिटेरियन डिजास्टर लेकिन मैं एज ए वोल्यूशन ऑफ गवर्नमेंट मैं यह देखता हूं गवर्नमेंट एजेंसी एक्ट इमीडिएटली जैनूर के वाक्य को मीडिया पूरा हाईलाइट कर रहा है बट वाई नॉट

नौ को बचाया है तो ऐसी चीज को हाईलाइट आप लोग कीजिए डिजास्टर को बिल्डअप कर रहे हैं और मजबूत कर रहे हैं मैं मीडिया से भी अपील करता हूँ और न कई हिंदू ब्रदर्स हैं जो मुस्लिम्स के लिए सपोर्ट करते हैं कई मुस्लिम्स हैं औरतें हैं और आदमिया हैं, हैं अब देखिए कई टीचर्स हैं जो अपने स्टूडेंट्स में कोई रिलीजन का जो है ना भेदभाव नहीं करते हैं ऐसे कई लोग हैं तो हमें जो है ना इन चीजों को न सिर्फ ये कि आपको स्टेट के वक्त बोर्ड के बारे में जो काम काम करना है बल्कि सेंट्रल लेवल पर आठ एम पी हमारे तेलंगाना से तो ये कोई भी शरण जो है ना हमारे इस वक्त मौजूद जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उसमें नहीं होना चाहिए और वक्त बिल को जो है ना फौरी तौर पर वापिस लेना चाहिए और वक्त का जो है ना कोई पॉजिटिव अलग अगर आपके पास है तो मुस्लिम कम्युनिटी से उस पर डिस्कस करके उसको हम आगे बढ़ा सकते हैं तो ये क्वेश्चन तो तीन इशूज इम्पोर्टेंट थे चाहे रोड का इशू या का इशू और वक्त का इशू जिसकी वजह से मैंने महसूस किया कि स्टेट लेवल कम्युनिकेशन हम करीमनगर से लेंगे तो आज यहाँ पे हम सिर्फ लोकल की जो ना बात नहीं कर रहे हैं बल्कि ये एक हमारी प्रेस कॉन्फ्रेंस है जो फर्स्ट टाइम हमारे जो है पूरे स्टेट के अंदर हो रही है और ऑन बिहाफ ऑफ द स्टेट ऑफ जमत इस्लामी आई डिक्लेयर जमात इस्लामी विल सपोर्ट इन ऑल पॉजिटिव एक्टिविटीज डिमत द गवर्नमेंट

बाहर की जबान नहीं है उर्दू इंडिया की जबान है एंड आई एम रिप्रेजेंटिंग नेशनल यूनिवर्सिटी मौलाना आजाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी में मैं, मैं प्रोफेसर हूँ तो हाउ कैन आईट स्टे बैक उर्दू के लिए हमारी बहुत बड़ी यानी कुर्बानियां होनी चाहिए अभी मैं कल जो है ना uh, यहाँ का छोटा काम पूछता है वो मुगली पालन कहते हम लोग मुगली पालन लो। में उर्दू के बेहतरीन लिखने वाले लोग हैं ब्यूटीफुल राइटिंग तो ये कहना हमारी ग्रास रूट लेवल की रूरल जबान है ये ऐसा नहीं है कि कोई बाहर जाए इस है इंडिया में जब, जब जन्म लिया उर्दू ने और उर्दू के हवाले से डेफिनेटली उसके राइट्स एज लैंग्वेज जो ना पूरे होंगे हम हम इस मामले में उर्दू के लिए खुद भी काम कर रहे हैं और जमात उर्दू में ट्रांसलेशन के लिए बहुत बड़ा काम कर रही है जमात अस्मी का लिटरेचर उर्दू में ट्रांसलेशन का और उर्दू में क्रिएशन का बहुत बड़ा काम उर्दू का सपोर्ट जमात असल ने बहुत किया है उसका पूरा बेसिक लिटरेचर जो है वो उर्दू लैंग्वेज में है तो ये एक इंडियन लैंग्वेज है और उर्दू में परेशान रहेंगे तो डेफिनेटली कम फॉरवर्ड एंड फाइट फॉर द राइट फॉर मीडियम टीचर इसके अलावा लास्ट पॉइंट मैं कहता हूं